Doctor, how can this disease affect the quality of life? बहना, नाक का बंद हो जाना, बार बार गला खराब होना, सोर थ्रोट हो जाना, नज़ला जुकाम हो जाना, आंखों से पानी आना, नींद ना आना, रात के समय खांसी होना। यूजुअली इस बीमारी से आपको जो स्लीप आपकी जो डिस्टर्ब रहती है और क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो बहुत डिस्टर्ब करती है। और कोविड के बाद में जो ये इस तरह की खांसी आना, ये एक सोशल स्टिग्मा माना गया। आजकल बच्चे स्कूल में जाते हैं, अगर वो कहते हैं कि पेरेंट्स कि इवन टीचर बोलते हैं कि आपको खांसी हो रही है तो आप घर जाइए, या मान लो वर्क प्लेस के अंदर अगर आपको खांसी हो रही है तो दिस इज सिम्टम्स बहुत एम्बैरेसिंग है। तो आपको अपने डॉक्टर्स की हेल्प लेनी चाहिए। ये परमानेंटली क्योर हो जाता है और आपका परमानेंटली इससे बचाव हो सकता है।